गन्ने का रस पीने से हिचकी बंद हो जाती है। सेब खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं। रोजाना 4 खजूर खाने से कमजोरी दूर हो जाती है। सफेद चने खाने से बालों का गिरना बंद हो जाता है। दालचीनी चबाने से पेट का दर्द ठीक हो जाता है। खीरे खाने से कब्ज का मसला खत्म हो जाता है। हरे पत्ते वाली सब्जियां खाने से कैल्शियम और विटामिन डी की कमी दूर हो जाती है। अंजीर खाने से आंखों की रोशनी तेज होती है। निहार मुंह शहद का इस्तेमाल बालों को खूबसूरत और चेहरे को चमकदार बनाता है। मिश्री का इस्तेमाल करने से दिमाग सेहतमंद रहता है।